बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब कोई छींके तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जो दूसरा उसकी छींक को सुने तो फिर वो कहे यरहमुकल्लाह। तो फिर छींकने वाला उसको जवाब देगा यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम। तो इसका तर्जुमा कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। फिर जो दूसरा उसकी छींक को सुनता है वो कहता है यरहमुकल्लाह यानी अल्लाह तुझ पर रहम फरमा दे। फिर उस शख्स को छींकने वाला जवाब देता है यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम कि अल्लाह ताला तुझे हिदायत फरमाए और तेरी इस्लाह करे।